हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, अभी जितनी सर्दी पड़ रही है ना, घर में सारे घर में बच्चों को सर्दी जुकाम, बड़ों को भी सर्दी जुकाम हो रखी है। तो चलिए आज हम काढ़ा बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, काढ़ा बनाने के लिए मैंने चुटकी भर हल्दी लिया है, तुलसी का पत्ता लिया है, छोटी इलायची लिया है, बड़ी इलायची, काली मिर्च लिया है, तेज पत्ता लिया है, दालचीनी, अदरक और लौंग लिया है। और थोड़ा सा यहाँ पर देखिए मैंने शक्कर लिया है। बच्चों के लिए बना रही हूँ इसलिए इसमें थोड़ा सा शक्कर डालेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले अभी सारे चीजों को हम कूट लेंगे, मतलब तेज पत्ता और तुलसी पत्ता को छोड़कर इस सारे चीजों को हम कूट लेंगे, या हमारे जो मिक्सर जार में डाल के दरदरा पीस लेते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने सारे चीजों को कूट लिया है और अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया है। तो चलिए अभी काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए यहाँ पर देखिए एक बर्तन मैंने चढ़ा लिया है। अभी इसमें मैं 1 गिलास पानी डाल दूंगी। पानी को थोड़ा उबलने देंगे। देखिए पानी हमारा गर्म हो गया है। अभी इसमें हमने जो कूट के रखा था दालचीनी डाल देंगे, इलायची, जो बड़ी इलायची छोटी इलायची दोनों को डाल देंगे, काली मिर्च, अदरक, लौंग। अभी मैंने तेज पत्ता, तुलसी पत्ता और हल्दी नहीं डाला है। अभी इस सारी चीजों को मैंने जो डाला है इसमें एक उबाल आने देंगे। देखिए सारे चीजों में उबाल आ गया है। अभी हमने जो तेज पत्ता लिया है इसको तोड़ के डाल देंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। अभी इसमें तुलसी का पत्ता जो लिया था उसको भी हम हाथ से तोड़ के डाल देंगे। मीडियम फ्लेम में हमें इसे 10 मिनट के लिए बिठाना है। मतलब हमने 1 गिलास पानी लिया है, इसको हम उबाल के आधा ग्लास कर लेंगे। काढ़ा को उबालते हुए 5 मिनट हो गया है। अभी लास्ट में हमने जो हल्दी पाउडर रखा था इसको भी डाल देंगे। फ्लेम को लो कर लेंगे। लो फ्लेम में इसे हम 2 मिनट के लिए बिठाएंगे। 2 मिनट हो गया है। देखिए हमारा काढ़ा, हमने जितना पानी डाला था उससे आधा हो गया है। अभी मैं फ्लेम को ऑफ कर देती हूँ और इसको हम छान लेंगे। 2 कप लिया है, इसमें से एक मेरे बच्चे के लिए और एक मेरे लिए। मैंने जो अपने बच्चे के लिए लिया उसमें थोड़ा सा मैं शक्कर डाल रही हूँ, अपने लिए नहीं डालूंगी। आप चाहें तो अपने लिए भी डाल सकते हैं। तो अभी मैं इसको काढ़ा को छान लेती हूँ। अभी काढ़ा में मैंने जो शक्कर मिला है इसको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। तो देखिए हमारा काढ़ा बन के तैयार है। आपने देखा इसमें कोई तामझाम नहीं है। हमारे घर में जो चीजें होते हैं उससे ही हमने काढ़ा बनाया है। ये पीने में अच्छा ही लगता है, मतलब इतना भी कड़वा नहीं है। अगर थोड़ा सा कड़वा है आप शक्कर डाल सकते हैं, नहीं तो शक्कर की जगह पर आप मिश्री भी डाल सकते हैं। तो आप बनाइए इसको घर पर, बच्चों को दीजिए, बड़ों को दीजिए। और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स में बताना मत भूलिए। थैंक यू।